हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग एम आई का 43 इंच का सॉफ्टवेयर करेंगे। तो ये रहा सीरियल नंबर। अब सीरियल नंबर के हिसाब से आप सॉफ्टवेयर कर सकते हैं। तो हर बार की तरह हम लोग पेन ड्राइव को फॉर्मेट कर लेंगे। ये फाइल को कॉपी कर लेना है। तो कॉपी कंप्लीट हो गया। यूएसबी में हम लोग डालेंगे। उसके बाद ये रिमोट का जो दो बटन देख रहे हैं, ये दोनों को प्रेस प्रेस करके रखना है और पावर केबल को प्लग में इन कर देना है। पावर बटन प्रेस नहीं करना है। तो ये ऐसे लोगों में आ जाएगा, खुद से खुद ऑन होगा। तो ये ऑन होने के बाद में कुछ देर रिमोट को प्रेस कर रखेंगे, वो दो बटन को। उसके बाद आपका जो फैक्ट्री मोड है ये आ जाएगा। तो ये हमारा फैक्ट्री मोड आ गया है। अभी देखिए, हम लोग जाएंगे, अभी यू डिस्क में जाएंगे। अब ये रहा फाइल, इसको सेलेक्ट किया। ये सॉफ्टवेयर लेना स्टार्ट हो चुका है। तो हर बार की तरह जैसे आप लोगों को अगर ये सॉफ्टवेयर चाहिए, तो डिस्प्ले में जो नंबर आ रहा है आप वहाँ से कोड को ले लेंगे। मतलब पासवर्ड जो है, फाइल का पासवर्ड, ये आपका डिस्प्ले में आएगा। तो उसको कलेक्ट करके अनलॉक करना है। 6 डिजिट का पासवर्ड होगा ये। उसके बिना भी अगर आप फाइल डाउनलोड करना चाहते हैं, तो मैं उसका भी लिंक दे दूँगा। टेलीग्राम का भी लिंक दे दूँगा, आप वहाँ से आप लोग फाइल को डाउनलोड कर सकते हैं। अगर और भी कोई एक्स्ट्रा फाइल आपको दूसरा दूसरा मॉडल का चाहिए, तो उसका भी मैं लिंक दे दूँगा। आप वहाँ जाके सर्च करके आप लोग वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे ही ये सॉफ्टवेयर लेना कंप्लीट हो जाएगा,
उसके बाद इसको हम लोग को फैक्ट्री रीसेट कर लेना है। फैक्ट्री रीसेट करने के बाद रिबूट करने से ये हमारा जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगा। हालांकि ये जो पीसीबी है मैंने एलजी का एक टीवी में डाला हूँ, तो इसलिए मुझे सॉफ्टवेयर करना पड़ा, तो मैं सोचा एक साथ वीडियो भी कर लूँ।